नमस्कार बंधु बानी सकल आपलके साय आछे बी बड़ा भवन ब्लक आज लै आइछो राजनीतिर चंचल्यकर खबर आहक सुकुर आली आपलके नाम खुनी आछे धुबुरी समष्टिर पड़ा सुकुर आली खड़ा हुई है और सुकुर आली खड़ा हुई है और तेर प्रतीक सिम्ब कि जाने ना नारिकल और नारिकल गसर रहस्य कि कोकोनाइट हिंदी भाषण दी लगते जो हिंदी प्रचार चल और एक दिल्ली पर दिसे निजर निर्दलिय न दिल्ली पर दिसे कोकोनाइट नारिकल गसर छबित भोट दी कैसे और प्रचार के चलासे तारे एटी आचरीत धरण आपको देखाम आचरीत धरण कथा राजनीति किधरणे केनेक निर्वाचन प्रचार चलासे और निर्वाचन प्रचार कि मानु गोट खासे सकोख देखाई आहक भिडिओ आरम्भ कर तो मानने निर्वाचन प्रार्थी जथेष व्यस्त और व्यस्तार मजते आम राति विचार पाई सुकुर आली धुबरी लोकसभा एजन प्रार्थी जी प्रार्थी सीरियल नम्बर नयद आसे तेरह प्रार्थी आज धुबरी लोकसभा मनोनयन दी सुकुर आली सीरियल नयद आस सुकुर आली यार सिम्बल पड़े कि सिम्बल पड़े अपना मुखेद शुनीम मोर सिम्बल तो कोकोनाट फार्म जी चार जोफा नारकल गाज भी क्या है मोर आगते मैं इंडिपेन्डेन्ट नह मैं आगते फेसबुक दिल मोर चार जोफा नारकल गाज कारण मैं रेजिस्टर पार्टी जी दिल्ली भरा दी सिम्बल हाथे दिया ना धुबरी कमिशनर दिया ना दिल्ली भरा दी नारिकल गसट क्यों माने माने जनमोर्चार पर मैं खेली जनमोर्चार पर रेजिस्टर पार्टी गुट दिल्ली भरा दिल्ली जी इलेक्शन कमिशनर निर्वाचन मजद मात्र आठ नटा दिन आज पांच तारिखे आबल पांच बजार प्रचार बंद हो जा তৃতীয় পর্যায়ের নির্বাচন এইকেদিন কেনকা ব্যস্ততা কত কত গৈছা কি ধরে প্রচার কৰিছা সব মই অলপ মানে দুর্বল হৈ আছিল কারণ মই আর্থিক তেনকা নাই মই ব্যানার পোস্টা বনার কারণে পয়সা পাতির প্রয়োজন আছিল গতিকে মই যিমান পাৰো অকলমান মানে আজি বনাবলৈ দিছো তথাপি মই অলপ ঘুরি ফুরি আছো মই কালি অলপ ব্যানার পোস্টা লৈ মই কালি পৰা দক্ষিণ শর্মার মানকাসর বা বরপাটা সেইবিলাকত মই কালি ওলাই যাম আমি কালি সন্ধিয়াত ওলাই যাম তাতে মূল প্রতিদ্বন্দ্বী কোন মোর আপনাদের দেখাই পাইছে সুকুর এবার জয় জয় ময় ময় এই কথা সকলে রাইজে গম পাইছে যে চালানি হাটাও বলে একটা কথা আছে যে রকি সকি মামা চাচা হাটাও এই কথাটা স্পষ্ট আমি লোকেল প্রার্থী হয় গতি বারো বেলেগের কোনো ফ্যাক্টরি নয় চালানির কারবার নাই গতি চালানির আমদানিটা মানে আগের পরে কই আছো আজ নমিশন দিয়ার পিছতো নয় মানে নমিশনের আগ ছয় মাস আগের পরে কই আছো যে চালানি আহিব চালানি আমাক যাতে স্থায়িত্ব যাতে রাইজে নিদিয়ে আর রাইজে নিবিচারে চালানির চালানির নেতাবিলাক রাইজে নিবিচারে কারণ চালানির নেতা কাম নাই গতি লোকেল মানুষে জানে রাইজের কামের কারণে আপদ বিপদের কারণে লোকেল প্রার্থী রাইজে বিচারে সেইভাবে মই সন্তুষ্ট আছো গতি মোর আপনাদের নিশ্চয় দেখাই পাইছে সদায় দেখা পাইছে সুগলি বহুত চর্চাত আছে গতি সুগলি এবার জয় জয় মই মই এইটো নিশ্চিন্ত মুখ্যমন্ত্রী কিবা কৈছে কালি তোমার কথা সব মুখ্যমন্ত্রী কি কৈছে মই যেটো দেখিলো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় ডাঙরিয়া তেওঁলোকে গম পাইছে যে সুকুরীর লগত এবার প্রতিদ্বন্দ্বিতা করা মানু নাই এই কারণে কৈছে যে তেওঁ তিনখানিয়া যুঁজ বলে কব মামার যদি ইমান ই আছে তেওঁলোকৰ তো দলৰ এজন দিছে যেহেতু জাভেদ ইসলাম জাভেদ ইসলামক দিয়া হৈছে এজিবি যেহেতু মিত্রজোঁট কারণ তেওঁ যে ভোট নাপায় এই কথাটো স্পষ্ট সেই কারণে নিজে দলের ভোট নাপায় কৈ সুকুরী কৈছে গতি মই ওয়েলকাম জনাইছো কারণ রাইজেও মোক বিচাৰিছে এই কথাটো গম পাইছে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় মই তেওঁলোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো যে মোক আমি যে জিকিম এই কথাটো মামা নিশ্চিন্ত প্রমাণ পাইছে যে সুগলি এবার জয় জয় রাইজে এবার সুগলিক বিচারিছে আচ্ছা রাইজে প্রশ্ন করেছে দিল্লিলৈ গড়ে গলে লোকসভার সাংসদ হই নির্বাচিত হই ইংরাজি হিন্দিত কথা পাতিব লাগিব সুকুর আলী ইংরাজি হিন্দি পারিব জানো তার কথা ইচ্ছা আপনাদের দেখা পাইছে আমি অল্প শুনব পারো সুকুর আলী কয়েছো কিন্তু আমার সংবিধান তেনকা উল্লেখ নাই আমার সংবিধান যেটা উল্লেখ আছে এটা আমি নিজ নিজের ভাষাটা ইউজ করব পারে কিন্তু আমার হয়তো রাষ্ট্রীয় ভাষা যেহেতু আমার হিন্দি গতি আমার হিন্দি কব লাগবে এইটাই কথা হিন্দি তো ইমান ডাঙর ফেটর নহয় গতি আগত কব পড়া নাই এটা তো হয়েছে আর কি আছে ইয়াত আপনাদের দেখাই পাইছে যে কত মিটিং কিমান ইংলিশ কিছু কই দিব ইংলিশ তো ইমান টিচার নহয় তো হিন্দি তো মানে জানো আর কি অলপ সলপ তথাপি অল্প ইংরাজি যদি সুকুরালের মুখে দিয়ে আমি শুনবো পারো না ইংলিশ এটা আমার কি মানে রাইজক যদি ভাষণ দিব ইংরাজি জনা মানুষের অসরত যদি হয় এই বাকি বাকি ভাষা বুঝি না পায় কেবল ইংরাজিয়ে বুঝি পায় তেতিয়া কি হবে না ইংরাজি আমি তেনকই না আমি তো হিন্দি ভাষী যেহেতু আমার রাষ্ট্রীয় ভাষা হিন্দি গতি হিন্দি কব লাগবে আমি তো ইমান ইংলিশ নাই অলপ সলাম আমি বুঝি পাও ইংলিশ তো মানে মতলব দিল্লি জানে কে লিয়ে তো হিন্দি চাইয়ে না উধার যাকে তো হিন্দি মে বললা তো আপ কে কেসে বলেঙ্গে দেখো
हिंदी से में बात करेंगे जो भी हमारा का मैच उनियर होगा मैच जीत के लिए जो हमारा का धुबरी के मुद्रा है जो हमारा का बहुत का बैकवर्ड एरिया है हमारा का धुबरी कॉन्टिनेंटल सी बहुत का बैकवर्ड एरिया है जो हमारा का मुद्दा है वो हमारा का बैंक ऑफ रिवियल सिविल इरिगेशन नंबर वन एक मुद्दा है। दो मुद्दा है जो हमारा का मिट्टी का प्रॉब्लम है जो मिट्टी के लिए हमारा ऊपर का जुलम कर दिया हमारा का प्राइम मिनिस्टर हमारा ऊपर बुलडोजर में चला दिया। देखिए कौन बुलडोजर चला दिया गवर्नमेंट के हमारे को बुलडोजर चला दिया तो जो आदमी को जो हमको मेरा तो बहुत का गरीब का आदमी है हमारा का एरिया का ब्रह्मपुत्र है एरिया है जो हमारा का ब्रह्मपुत्र का तो बैंक ऑफ रिवर सिविल इरिगेशन बट वेयर द फ्रॉम द स्टेशन आमी कोले जाम हेतु कथा कइसो जे आमार ऊपर जेतु अत्याचार आसे जे गवर्नमेंट का हमारा ऊपर बहुत का जुलुम कर दिया से हमारा ऊपर गलत का एनकाउंटर कर दीजिए जो पुलिस वाला को एनकाउंटर कर रहा है गलत का एनकाउंटर पुलिस का फैसला तो कुछ भी नहीं है फैसला के वाला का तो कोर्ट भी मिला तो कोर्ट है तो पुलिस वाला क्यों है मैं गोली से मार दिया तो जो भी क्रिमिनल है ठीक है तो वो भी जेल में भेज दीजिए और कोर्ट में तो मिनिस्टर है ना मिनिस्टर में का फैसला में दिया है सजा दीजिए ना फैसला कैसा दिए जाए वो मिनिस्टर में मालूम है तो और पुलिस वाला कौन है पुलिस वाला जो फैसला दिया तो कोर्ट क्यों रखा है तो मोदी साहब में पूछना का चाहता हूँ। और मोदी साहब ने बोला जो एक देश का एक कानून है ये कबूल हम नहीं करेंगे एक देश का एक कानून कोई भी हम कबूल नहीं करेंगे जो हमारा का ये देश गणतांत्रिक का देश है हमारा का स्वाधीन का देश है वो मोदी साहब ने बोला जो एक देश का एक कानून है। देखे हमारा का मुद्दा है जो हमारा का यूनिफॉर्म है जो हमारा का यूनिफॉर्म का जो भी बगा है तो वो मैं बहुत नहीं बोल रहा है तो मोदी साहब ने एक प्रश्न का चाहता है जो भी मेरा तो मुस्लिम का आदमी है तो हमारा का फूड है जो हमारा का फूड है जो फूड का है हमको जो खाने का चीज है खाना का चीज है जो हमारा का गुरु का खाएगा है तो मोदी साहब तो नहीं खाएगा तो बोला तो वो दिन में बोला जो एक देश का एक कानून है तुमको गाहड़ी में खा चाहिए तो हम तो ऐसे नहीं खाएंगे तो मोदी साहब मैं ऐसे का बोलना चाहता हूं ऐसे का जरूरत नहीं है एक देश का एक कानून कुछ भी नहीं है ये स्वाधीन का भारत है। मैं मोदी साहब में बोला तुमको चुपचाप में भेटो चुपचाप में थको ये साइलेंट कहो हमारा के ऊपर कोई भी जुलम कर जैसा का जुलम कर रहा है ये जुलम से बंद कर दीजिए और हमारा ऊपर जो भी लोगों को बुलडोजर में चला दिया वो बुलडोजर में तुमको मिट्टी के लैंड के डॉक्यूमेंट दीजिए। और हमारा का ऊपर एक और मुद्दा है जो हमारा का डी वोटर है जो डी वोटर के लिए मजिस्ट्रेट में पूछना का चाहता है जो मेरा को कैसा कैसा डॉक्यूमेंट मिला तो मीटिंग में बोला मजिस्ट्रेट में बोला जो मेरा सबका डॉक्यूमेंट मिला मेरा को लैंड डॉक्यूमेंट नहीं है तो क्यों मैं मिला दिया तो हमारा तो गवर्नमेंट कुछ भी नहीं दिया हमको सरकार आदमी है हमको ब्रह्मपुत्र का आदमी है तो गवर्नमेंट तो हमारा कोई लैंड डॉक्यूमेंट नहीं दिया तो हम कहाँ मिलेंगे कुछ भी हमारा तो नहीं है तो बोलेगा तुमको जेल में भेज जाओ लगा दीजिए दो तीन साल में लगा दीजिए तो ऐसे का प्रॉब्लम होगा। तो मोदी साहब ने आपको मैं पूछना का चाहता कि इसके समाधान के लिए हम चाहिए और कर दिया। और कांग्रेस में इतना का बड़ा बड़ा का लेक्चर मार दिया वो 70 साल में गवर्नमेंट है तो आज में बोला तुमको हमारा को और 5 साल में दीजिए वो सही है हमारा फोर तुमको मेरा तो दीजिए ना 70 साल में दीजिए तो 70 साल का तुमको कैसा का काम करा है कैसा काम होता है दे ही दिया ना हमको दिया तो कुछ भी किया है तुमको दिया हमारा फोर मुसलमान को तुमको डिबोटार में दीजिए डिटेंशन कैंप का हमारा फोर दीजिए जो भी हमारा का मिट्टी का फॉरेस्ट सेक्टर है जो हमारा प्रोकेबल है जो मिनिस्टर है फॉरेस्ट मिनिस्टर जो हमारा का फॉरेस्ट मिट्टी का नहीं है तो और सरजंड कर के लिए और फॉरेस्ट मिनिस्टर तो वो कागज में लिखा तो फॉरेस्ट में एक्ट कर रहा है एक मिनिस्टर है तो वो लोगों का धुबरी का कुछ भी फायदा होगा तो फायदा तो नहीं होगा। आप अभी लोगों के सामने वोट मांगने जाएंगे क्या मुद्दा रहेगा आपके लोगों से आप कैसे वोट मांगेंगे? देखिए हमारा तो बहुत का है मेरा को बहुत का उनियर है मैं तो तुमको देखा है हमारा का माननीय मुख्यमंत्री में बोला तो सुकुरेल के बहुत का पॉपुलर है बहुत का वोट का मिला है और हमारा ऊपर तो धुबरी का आदमी है जितना का आदमी हमारा धुबरी कॉन्टिनेंटल से क्या है सबको मेरा का साथ है तो मेरा का बोलना का है तुमको गरीब का आदमी है गरीब का आदमी के लिए हम वोट देंगे और तुमका हमारा जो भी समस्या है धुबरी को एरिया के इस समस्या के लिए हम चुनाव के लड़ने के लड़ाई करेंगे। और देखो हमारा का कॉलेज नहीं होगा हमारा का मुद्दा है जो कॉलेज है यूनिवर्सिटी मिला के जलेश्वर में एक
बेच देंगे और मानकेश्वर एक में बेच देंगे और एग्रीकल्चर में कॉलेज मिला के लिए बरबटा में देंगे और हमारा का तमाहट और आगमनी का एक ब्रिज के लिए चाहिए और किलेवाड़ा और क्या लक्कीपुर का वो एक का ब्रिज में चाहिए। तो ऐसा का मुद्दा है और धूफी के मेस फैक्ट्री है ना, मेस फैक्ट्री के लिए हाथ में देंगे। देखो हमारे का बहुत का आदमी का गरीब का आदमी है तो हमको काम करने के लिए गुवाहाटी में मिला, मुंबई से मिला। अरे ऐसे हमें गरीब का आदमी का तो हमको काम करना है ना, ये सब हमको मेस फैक्ट्री में काम देगा तो 10-15 आदमी का तो लगा है वो को, तो वो को तो पहले तो समझ है ना, तो वो काम क्यों करना के कर रहा है तो गुवाहाटी में, तो गुवाहाटी में नहीं जाएंगे ना। हमको ऐसे में चाहिए हम ये देश के कि हमारा ये समस्ते के लिए हम काम करेंगे, बहुत बहुत का काम करने के, बहुत बहुत का बैकआउट का एरिया है जो हमारा का 543 का सीट मिला और हमारा का वो वेरी बहुत का इम्पोर्टेंट माने एरिया है, बैकआउट का एरिया है। ये मुद्दा के लिए हम सही निश्चय আপনাদের সুকুয়ালে কোয়া কথাখিনি নিশ্চয় বুঝি পাইছে, তেও জন প্রার্থী ডুবুরী লোকসভার আর তেও কথাখিনি তেও কইছে রাইজের পর তেও কিদরে ভোট বিচারিব ইতিমধ্যে আপনাদের শুনা পাইছে আর আপনাদের নিশ্চয় বুঝিও পাইছে সুকুয়ালে কি কব বিচারিছে, গরিব দুখিয়ার কথা কইছে, স্কুল ইউনিভার্সিটির কথা কইছে, দলংর কথা কইছে আর বহু কথা কইছে, ইউনিফর্ম সিভিল লর কথা কইছে, এটা এখন দেখ এখন আইন এইবিলাক লয়ে সুকুয়ালে বহু কথা কইছে। আপনাদের হয়তো সুকুয়ালে কথাখিনি বুঝি পাইছে আর ভালকে মন দিয়ক আর সুকুয়ালে এই নির্বাচনী প্রচার বর্তমানে তুঙ্গত চলিছে, কালির পর আরম্ভ করব মানকাচরের পর বরপেটালৈকে এই গোটেই সমগ্র যে অঞ্চল আছে ডুবুরী লোকসভার কালির পর আরম্ভ হয়ে যাব নির্বাচনী প্রচার।